तो हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं इनविंसिबल वन। तो दोस्तों ये है जॉन वेन 1911। दोस्तों एक CO2 गन है। इसको इंडिया में रखने के लिए, यूज़ करने के लिए कोई लाइसेंस नहीं चाहिए। ये 177 कैलिबर के BBs फायर करती है। दोस्तों वैसे इसमें ये नॉर्मल प्लास्टिक की ग्रिप्स आती हैं, पर हमारे पास बहुत सारे डिज़ाइन में आप देख सकते हैं ये गोल्ड प्लेटेड ब्रास की ग्रिप्स भी अवेलेबल है। किसी भी मेरे भाई ने गन या ग्रिप्स बाय करनी है तो आप हमें व्हाट्सएप करके या फिर डायरेक्टली हमारी वेबसाइट से बाय कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी कर दी जाएगी विद इन 7 days एंड कैश ऑन डिलीवरी की फैसिलिटी भी अवेलेबल है। होप यू लाइक माई वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग। हैव अ नाइस डे। बाय।